गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हाउ आर यू? ओपन योर बुक। बेटा आज हम इंग्लिश की बुक रीड करेंगे। साउंड्स ऑफ लेटर्स, साउंड्स ऑफ लेटर। ओके, देयर आर 5 वोवल्स इन इंग्लिश अल्फ़ाबेट। देयर आर 5 वोवल्स इन इंग्लिश अल्फ़ाबेट। बेटा इंग्लिश अल्फ़ाबेट में कितने वोवल्स होते हैं? 5। कितने वोवल्स होते हैं? 5। ए, ई, आई, ओ, यू। ए, ई, आई, ओ, यू। ओके, तो आज हम कौन सा वोवल करेंगे बेटा? ए। साउंड्स ऑफ वोवल ए। लुक एट द पिक्चर, लिसन टू योर टीचर, से द वर्ड्स अलाउड। ठीक है। ए बैट, ए बैट, ए बैट, ए कैट, ए कैट, ए हैट, ए कैप, ए कैप, ए टेप, ए टेप, ए बैग, ए बैग, ए फैन, ए फैन, ए वैन, ए वैन, ए मैन, ए मैन। तो बेटा आज आपने क्या किया? वोवल्स। तो इसको बेटा आप रीड करो और इसकी ऑडियो सेंड करो। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।